নমস্কার, আপনাদের এলাকায় চলে এসেছে বাপি সাউন্ড প্রেজেন্ট কুকরা গেরিয়া থেকে। ये क्या है? ये इंट्रो था? जैसे मंत्र उच्चारण कर रहे हो। थोड़ा बिल्डअप दो बेबी, थोड़ा एलिवेशन दो। इसे कहते हैं इंट्रो। भाइयों और बहनों, presenting the most interesting and entertaining character। बापी साउंड प्रेजेंट कुकरा गेरिया থেকে। अब होगा एंटरटेनमेंट शुरू। रीमिक्स गाने बजाने वाला डीजे नहीं, तुम्हारी बैंड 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 बजाने वाला डीजे हो। कृपया डीजे के सामने से हट जाए। स्पीकर चेक। वीडियो बनाओ, कोई जवाब देने वाला नहीं था ना। अभी तुम्हारा बाप इधर आ गया तुम्हारे को रिप्लाई देने के लिए, समझा? पहली फुर्सत में उनका रिमिक्स यूट्यूब चैनल। कोनटाई रिमिक्स यूट्यूब चैनल। काम का इंतजार तो 11 मुल्कों की पुलिस कर रही है। काम को पकड़ना मुश्किल नहीं, नामुमकिन। RX Remix पाहल पोसे। स्पीकर चेक। बापी साउंड प्रेजेंट कुकरा गेरिया থেকে। कोनटाई रिमिक्स यूट्यूब चैनल। मैं कौन हूँ ये है एक मिस्ट्री, क्रिएट करता हूँ मैं हिस्ट्री। तुम सबका खात्मा करना है मेरी विक्ट्री। साउंड चेक। कोनटाई रिमिक्स हमारी चौखट में दाखिल होने के बाद बड़े बड़े बलवान सर झुका देते हैं। हम उन्हें ही नहीं, यहाँ हम उनकी आत्मा को भी कैद कर लेते हैं। बापी साउंड যখন এসেছে আপনাকে তো নাচতেই হবে। 3, 2, 1 jump। 3, 2, 1 jump। Three, two, one, jump. 3, 2, 1 jump। कोनटाई रिमिक्स यूट्यूब चैनल। हमारे पीछे तो बहुत कुत्ते भौंकते हैं, लेकिन वही कुत्ते सामने आए तो सर झुकाकर सलाम ठोकते हैं। साउंड चेक। बापी साउंड प्रेजेंट कुकरा गेरिया থেকে।